अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं दोस्तों? ठीक हो? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। ये देखो हमारा सिंगल कोर का केबल है। ट्रांसफार्मर में हमारा टर्मिनेशन हिट था इन केटी। ठीक है, ये अपना सिंगल कोर केबल है 50 mm का। ठीक है, ये आप देख सकते हैं स्टेप डाउन का टर्मिनेशन था। अभी ये हमारा कंप्लीट हो गया। ओके, यहाँ से ये हमारा 4-वे आर्मियो है। ओके, ये मैं सामने से आप लोगों को दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखो, ये हमारा आर्मियो था 4-वे। ओके, ये लूसी इलेक्ट्रिक का आर्मियो है। ये पहले से लगा हुआ था, बस हमने इसमें लोकल काम कर दिया। ठीक है, स्टेप डाउन का जो होता है, यहाँ से निकाल के स्टेप डाउन का। और ये पीछे ट्रांसफार्मर है। देखो, ये हमारा ट्रांसफार्मर है। तो यहाँ से हमने ये केबल निकाल के आगे ट्रांसफार्मर में टर्मिनेट कर दिया, कनेक्ट कर दिया। ठीक है, ये हमने बस अपनी जानकारी के लिए कलर दिया है, लाइन 1, लाइन 2, लाइन 3। ठीक है, ये आगे ग्राउंडिंग पॉइंट है, यहाँ पर हमारा ग्राउंडिंग कनेक्ट हो गया। ठीक है, और ये हो गया हमारा 50 mm का टर्मिनेशन, लोकल टर्मिनेशन। इस साइड में हमारा टर्मिनेशन है। देखो, इस साइड में ये हमारा टर्मिनेशन है लो वोल्टेज का। ओके, यहाँ पर हमारा 6 केबल है। 6 है, 5 है। कितना केबल है? 5 है, सॉरी है। और ये देखो, यहाँ सामने ब्रेकर में अभी कनेक्ट हो रहा है। ठीक है, ये 4 कोर 300 mm केबल है। ओके, 4 कोर 300 mm। ये आप देख सकते हैं। देखो, ये एक हमारा टेक्नीशियन है, बांग्लादेश से बिलोंग करता है, मोहम्मद सलीम। सलीम, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। बंगाली भाषा में बात करो, सलाम करो सब दोस्तों को। আসসালামু আলাইকুম ভাই, কেমন আছেন সবাই? আলহামদুলিল্লাহ সবাই ভালো আছেন, আমিও ভালো আছি। আজকে আমরা এই পুরান ট্রান্সফরমার ছিল, এটা চেঞ্জ করে আজ নয়া ট্রান্সফরমার লাগাইলাম। এগুলো টার্মিনেশন করবো, টার্মিনেশন করার পর বাস এটা কাম শেষ। ये हमारा दूसरा स्प्लाइजर है, इंडिया से बिलोंग करता है, मोहम्मद असलम नाम है। असलम, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। बोलो यार, दोस्तों भाइयों को सलाम करो। क्या हाल है भाई साहब? ठीक ठाक हो? इंशाल्लाह खैरियत से होंगे सभी लोग। आज देखो हमारा हार्ड वर्किंग चल रहा है, आर्मी ट्रांसफार्मर रिप्लेस है। ये देखो हमारा तीसरा टेक्नीशियन है, मोहम्मद इरफान अंसारी नाम है, ये भी इंडिया से बिलोंग करता है। इरफान, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। दोस्तों को, भाइयों को सलाम को। सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? आज हमारा देखो ये ट्रांसफार्मर चेंजिंग है। आज हमारा ट्रांसफार्मर चेंजिंग का काम शुरू है। ये पहले 1000 वाट का लगा हुआ था, अभी 1500 kV का लग रहा है। नहीं, वाट नहीं दोस्तों, तो ये हमारा अभी और एक हमारा भाई है, टेक्नीशियन है, मीडियम वोल्टेज का, लो वोल्टेज का टेक्नीशियन है। और ये जो काम है ये भी ऑलरेडी इसने ही कर दिया। ओके, इसके हाथ का काम है, माशाल्लाह काम भी ज़बरदस्त किया, सफाई भी ज़्यादा है और केबल का ड्रेसिंग भी बहुत ज़बरदस्त बना दिया। ये आप देख सकते हैं वीडियो में, माशाल्लाह बहुत अच्छा लुक दे रहा है ये काम। मटेरियल भी अच्छा था, केबल भी अच्छा है, सिंगल कोर। क्योंकि आलमोस्ट हमारा जितना भी काम आता है तो यहाँ पर हमारा 70 mm का केबल आता है और वो 3 कोर आता है। ठीक है, तो अभी यहाँ पर हमारा सिंगल कोर का आ गया। तो ये है हमारा टेक्नीशियन, ये पाकिस्तान से बिलोंग करता है और नाम है मोहम्मद फयाज। फयाज, भाइयों को, दोस्तों को सलाम करो।
ये हमारा 70 है, ये इसका कलर कोट है, ये जो है इसका ये है, ये पुराना वाला अस्सलाम वालेकुम भाई, खैरियत से ठीक था। ये हमारा काम है सैंपल का, ये जो हमारे भाई ने किया और सब कुछ आपको बता दिया, इसमें इतना मुश्किल नहीं है, बस मेहरबानी करके जो है ना हमको फॉलो करो और शेयर करो, लाइक करो, इसमें इतना कुछ है नहीं, बस सिंपल काम है। ये भाई ने आपको पहले सब कुछ बता दिया।